साच में साच बता लीलो के खुशी मनारी से। की पूछेगा चमन आज मेरे ब्याह की तैयारी से। ब्याह आड़े दिन की तारीख के लिखाई से। तिथि तारीख तो लिखी नहीं बस सलाम मिलाई से। के छोरा देखण खातर जाली बामण नाई से। छोरा तो राख्या से तकरार चलाई से। पुण से शहर नगर में लीलो पति बनारी से। एक चमन नाम का छोरा जिसकी गिल